الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد روي عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلنا منزلا فمنا من يضرب خباءه ومنا من ينتزل إذ نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة جامعة فانتهيت إليه وهو يخطب الناس ويقول أيها الناس إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على ما يعلمه خيرا لهم وينذرهم ما يعلمه شرا لهم ألا وإن عافية هذه الأمة في أولها وسيصيب آخرها بلاء وفتن يرقق بعضها بعضا تجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه تهلكني ثم تجيء فيقول هذه وهذه ثم تنكشف فمن أحب أن يحزح عن النار ويدخل الجنة فلتدرك منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ويأتي إلى الناس ما يحب إليه أن يؤتى ومن باع إماما فأعطى صفقة يده وثمرة قلبه فليطعه ما استطاع أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم بزرگوں دوستوں اور بھائیوں اس وقت میں نے آپ کے سامنے ایک لمبی حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑھی ہے اور حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک قصے کے ضمن میں اس کو ذکر کیا ہے. اس حدیث پاک کا پہلے ترجمہ سن لیجئے پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کی تشریح عرض کی جائے گی. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ ہم ایک سفر میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ تھے. ہم نے ایک منزل پر پڑاؤ کیا. ہم میں سے بعض خیمے لگا رہے تھے اور بعض صحابہ تیر اندازی کی مشق کر رہے تھے. اچانک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤذن نے اعلان کیا کہ نماز تیار ہے. حضرت عمر ابن عاص کہتے ہیں کہ میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور اس میں آپ یوں فرما رہے تھے کہ لوگو، مجھ سے پہلے جو نبی بھی گزرا ہے اس کا فرض تھا کہ اپنی امت کو وہ ان چیزوں سے باخبر کرے جسے وہ ان کے لیے بہتر سمجھتا ہے اور ان چیزوں سے ان کو ڈرائے جن کو ان کے لیے وہ مضر اور برا سمجھتا ہے. سنو، اس امت کی عافیت اور راحت پہلے حصے میں ہے اور امت کے پچھلے لوگوں کو بڑی مصیبتیں اور بڑے فتنے آ کر گھیر لیں گے اور ان کو ان سے دوچار ہونا پڑے گا.
और ये फितने ऐसे होंगे जो एक से एक बढ़ चढ़ कर होंगे। एक फितना आएगा और मोमिन ये समझेगा कि ये फितना तो मुझको हलाक कर देगा, फिर वो फितना जाता रहेगा और दूसरा और तीसरा फितना आएगा, और मोमिन को हर फितने से यही खौफ और ख़तरा होगा कि उसे तबाह और बर्बाद कर देगा। बस जो शख्स ये चाहता है कि उसे दोजख से नजात मिल जाए और वो जन्नत में दाखिल हो जाए, उसकी मौत इस हालत में आनी चाहिए कि वह अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर यकीन रखता हो, ईमान रखता हो, और लोगों से वही मामला बरते जो अपने लिए पसंद करता है। और जिस शख्स ने किसी इमाम को इमाम से बैत कर ली, यानी अमीरुल मोमिनीन से बैत कर ली और उसे अहद व पैमान दे दिया, फिर उसे जहाँ तक हो सके उसकी फरमाबरदारी करनी चाहिए। ये हदीस पाक है, इसका तर्जमा भी आपके सामने अभी पेश किया गया। इस हदीस में गौर करने की मुतअद्दद बातें, और जिस ज़माने से हम गुज़र रहे हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी दौर की पेशगोई फरमाई। बेशुमार अहादीस हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिनके अंदर आपने मौजूदा ज़माने के सिलसिले में और इसके बाद आइंदा ज़माने में आने वाले हालात और वाकियात के सिलसिले में पेशगोई की, और जो जो बातें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कह चुके हैं वो भी आइन ही उसी तरह पेश आते जा रहे हैं जैसे कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी पेशगोई फरमाई। या अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सदाकत और हक्कानियत और आपकी रिसालत और नबूवत की दलील है कि जो कुछ अल्लाह के नबी ने फरमा दिया अल्लाह की तरफ से, भी आइन ही वो बातें उसी तरह पेश आती जा रही हैं जैसे कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है। अहादीस के अंदर मुस्तकिल एक बाब है जिसका नाम ही है किताबुल फितन, यानी उन अहादीस का बयान जिनके अंदर मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों की पेशगोई की और बताया कि ऐसे ऐसे फितने आएंगे, ऐसे ऐसे हालात आएंगे, इस तरह लोगों को तबाही का सामना होगा और उनके लिए परेशानियों का सामना होगा। ये सारी अहादीस हजरत मुहद्दिसीन ने मुस्तकिल किताबुल फितन के उनवान से जमा कर दी। इमाम बुखारी की मशहूर किताब सहीहुल बुखारी, ऐसे ही इमाम मुस्लिम की किताब सहीह मुस्लिम और दीगर अहादीस पाक की किताबें जो बड़ी मुस्तनद और मोतबर मानी जाती हैं, उनमें आप देखेंगे कि मुस्तकिल एक उनवान है, मुस्तकिल एक बाब कायम किया गया है और उसका नाम है किताबुल फितन या बाबुल फितन, और उसके अंदर इन मुहद्दिसीन ने उन अहादीस को जमा फरमा दिया है। मेरे हाथ में जो इस वक्त आप एक किताब देख रहे हैं, छोटी सी किताब, ये भी इसी किस्म की एक किताब है जिसके अंदर उन अहादीस को जमा किया गया है जिनमें मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बाद के ज़मानों में आने वाली फितने की बातों से और ख़तरनाक और हौलनाक किस्म के हालात और मसाइब से हम लोगों को वाकिफ कराया है और उसके बारे में पेशगोई की है कि ऐसे ऐसे अजीब व गरीब और ख़तरनाक किस्म के फितने इंसानों पर पेश आएंगे। इस किताब का नाम है असर हाजिर हदीस नबवी के आईने में। मैंने इस किताब की तशरीह भी लिखी है जो काफ़ी ज़खीम है, अभी छपी नहीं है। इस किताब के अंदर जैसे कि मैंने अर्ज़ किया सिर्फ अहादीस जमा है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिनके अंदर फितनों का जिक्र किया गया है। मौजूदा हालात जिनसे कि हम मुतासिर हो रहे हैं, जिनको देखकर हमारे ऊपर एक मरूबियत तारी हो गई है, हत्ता के ये महसूस किया जा रहा है कि बाज कमज़ोर किस्म के मुसलमानों का ईमान डगमगाता जा रहा है। जब वो ये देख रहे हैं कि काफरों की यलगार है, कुफार का नरगा है,
मुसलमान उसमें फंसते जा रहे हैं, मुसलमान मरते जा रहे हैं और मुसलमान बराबर तमा होते चले जा रहे हैं, जहनों के अंदर शकूक और शुभात के कीड़े बुलबुला रहे हैं कि भाई मामला क्या है, कहीं ऐसा तो नहीं कि नऊज़ बिल्लाह ये इस्लाम कोई चीज ना हो, इस्लाम के नाम लेवाओं को दुनिया के अंदर राहत नहीं, सुकून नसीब नहीं और उनके लिए हालात साजगार नहीं, परेशानियां ही परेशानियां हैं और जिधर देखो उनके लिए मार ही मार हैं, जिधर देखो उधर उनके लिए खार ही खार हैं, जिधर देखो उनके लिए खार ही खार हैं, कोई चीज ऐसी नजर नहीं आती जिसकी बिना पर यह कहा जा सके कि मुसलमान ऊपर को हो गया है और इस्लाम का परचम लहरा रहा है और इस्लाम को सरबुलंदी हासिल हो गई है। बज़ाहर हालात ये हमको नजर नहीं आता, इसलिए बहुत सारे लोगों के ज़हनों के अंदर शकूक पैदा हो गए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि नऊज़ बिल्लाह इस्लाम हक ना हो। कल हजरत मौलाना पीएम ज़करिया साहब वाला जाही यहां पर तशरीफ लाए और उन्होंने एक साहब के बारे में बताया कि एक साहब ने उनको फोन किया, जब इन्होंने फोन से उनसे बात करनी चाही और पूछा कि आप कौन हैं, तो उन्होंने कहा कि मौलाना मैं आपकी मस्जिद के अंदर हर जुमा नमाज पढ़ने के लिए आता हूं और आपका खुतबा सुनता हूं, मैं गोया आपका मुसल्ली हूं और आपके खुतबे का सामे हूं। उन्होंने पूछा कि क्या बात है बताइए, तो उन्होंने कहा कि जो हालात पेश आ रहे हैं, मुसलमानों की तबाही, मुसलमानों की जिल्लत, मुसलमानों की रुसवाई, मुसलमानों की खारी और उनके लिए परेशानी ही परेशानी, उनके ऊपर मसायब ही मसायब, इसके बारे में उन्होंने कुछ तबसरा किया और उसके बाद कहने लगे कि मौलाना मुझे माफ करना, मेरे दिल के अंदर एक सवाल आ रहा है, वो कहने के लिए मैंने आपको फोन किया। मौलाना ने कहा कि बताइए क्या सवाल है, तो कहने लगे क्या वाकई अल्लाह मौजूद भी है क्या, ये पूछना चाहता हूं, क्या वाकई अल्लाह मौजूद भी है क्या, ये पूछना चाहता हूं, अगर अल्लाह मौजूद था तो ये हालात तब्दील क्यों नहीं हुए, अल्लाह ने मुसलमानों के साथ क्यों नहीं दिया, जब बाबरी मस्जिद शहीद हो गई यहां भी बहुत सारे सिर फिरे ऐसे ही बातें कहते जा रहे थे। एक साहब ने मुझको बताया कि मेरा एक तरफ से गुजर हो रहा था, दो चार नौजवान एक दुकान के ऊपर बैठे हुए थे और उन लोगों ने इसी बाबरी मस्जिद के कजिए के ऊपर तबसरा और तस्करा करना शुरू कर दिया था और वो लोग ये भी कह रहे थे, उनमें से एक नौजवान ये कह रहा था ऊपर हाथ दिखाकर गोया अल्लाह की तरफ इशारा करके, कहां है अल्लाह, वो तो टूर पे गया है, टूर पे गया है, उसने बचाया क्यों नहीं, मस्जिद शहीद हो गई और मस्जिद को मिसमार और मुनहदिम करने वाले अल्लाह के बागी हैं, अल्लाह के सरकश हैं, मुसलमानों के दुश्मन हैं, इंसानियत के दुश्मन हैं, लेकिन उसके बावजूद वो क्या कर रहा था, ऐसी ऐसी बातें इन हालात के अंदर लोगों के ज़हनों के अंदर शैतान पैदा कर देता है। लेकिन भाइयों बुजुर्गों, जिसने इस्लाम का मुताला किया हो, तारीख का मुताला किया हो, असलाफ की तारीख को उसने देखा हो, असलाफ इकराम की जिंदगियों से उसने सबक सीखा हो और फिर अपने हालात का उसने जायजा लिया हो, तो फिर वो समझ सकता है कि हालात क्या हैं और ये जो कुछ हो रहा है अल्लाह की तरफ से, ये अल्लाह की ऐन सुन्नत के मुताबिक वाक़ हो रहा है, कोई अलल का वाक़िया नहीं हो रहा है बल्कि अल्लाह की ऐन सुन्नत के मुताबिक है। गुज़िश्ता जुमा भी मैंने इसके ऊपर तफसील के साथ में अर्ज किया था कि अपने हालात का जायजा लेकर देखें तो अंदाजा होगा कि हमारे अंदर वो चीज मौजूद नहीं है जो चीज के मौजूद होनी चाहिए, जिसके ऊपर से, जिसकी वजह से कि खुदा के हाथ से दूसरे फैसले होते हैं। बहरहाल इन हालात के पेश नजर मैंने जरूरी समझा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जो बड़ी जामे और मौजूदा हालात के ऐन मुताबिक है, जिसको समझ लेने से इंशाअल्लाह दिल को करार और सुकून भी आएगा और उसके साथ हमको यह भी पता चलेगा कि जब हालात नासाजगार हो, जब इस तरह के मसाइब और परेशानियों का उम्मत को सामना हो, तो
तो उस सूरत में उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारी क्या होती है और उनको करना क्या चाहिए। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अम्र रजी अल्लाह ताला अन्हु मशहूर सहाबी हैं, फातेह मिस्र हैं। यही अब्दुल्ला इब्ने अम्र रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफर में थे। जाहिर बात है अल्लाह के नबी के साथ जो सफर होगा वो सफर ऐसा सफर तो नहीं होगा जैसे कि लोग आजकल सफर करते हैं। आजकल जो सफर होता है कोई तिजारत के लिए करता है, कोई अपनी मुलाजमत के लिए करता है, बाज लोग पिकनिक के लिए करते हैं, सैर और तफरी मनाने के लिए करते हैं, मुख्तलिफ जगह के मनाजिर से अपने दिल को सुकून देने के लिए करते हैं कि चलो भाई फलां जगह पर जाएंगे दरिया का नजारा करेंगे, फलां जगह पर जाएंगे पार्कों का नजारा करेंगे, फलां जगह पर जाएंगे वहां के आबो हवा से, वहां की खुशगवार फिजा से हम अपने आप को मुतलज्जस करेंगे। ये आजकल के सफर होते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी का सफर इसके लिए तो हो नहीं सकता। वहां अगर सफर था तो दो ही मकासिद कार फरमा थे, या तो वहां मकसद ये था कि अल्लाह के दीन की इशाअत और हिफाजत का सामान, अल्लाह के दीन की हिफाजत एक मकसद, अल्लाह के दीन की इशाअत दूसरा मकसद, अल्लाह का दीन फैले, अल्लाह के बंदों में जाए, अल्लाह के बंदे उससे वाकिफ हो, अल्लाह के बंदे उसको जाने और उसके ऊपर आए और वो अल्लाह के दीन से वाकिफ होकर नजात पाने का सामान अपने लिए तैयार कर ले। इसी मकसद से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का सफर होता था। या दूसरा मकसद ये था कि दीन पर हमला हो रहा हो, दीन के लिए खतरनाक हालात पेश आ गए हो, उम्मत के लिए खतरनाक हालात पेश आ गए हो, वहां पर अल्लाह के दीन की हिफाजत के लिए, इस्लाम के परचम को बुलंद करने के लिए जिहाद के लिए मुहिम तैयार की जाती थी और जिहाद के लिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम निकल पड़ते थे। अंदाजा होता है कि यह सफर भी इसी मकसद से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने किया था हजरत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के साथ। आज लोग सफर तो बहुत करते हैं, शायद आज जितना सफर होता है इससे पहले कभी इतना सफर ना हुआ हो। कोई ट्रेन आप खाली नहीं देख सकते, पहले तो प्लेनों की टिकटें यूं ही मिल जाती थी, अब वहां भी आपको क्यू में लगना पड़ता है। और मामूली बसें हो और मुख्तलिफ किस्म की और सवारियां हो, किसी जगह पर आप ये महसूस नहीं करते कि भाई खाली खोली मामला है, जब चाहें और जाकर बैठ जाए, जहां पर जाइए वहां भीड़ी भीड़ आपको मिलेगी। हर स्टेशन पर, हर बस अड्डे पर और हर एयरपोर्ट पर, हर जगह पर आप देखेंगे कि लोगों का एक जम्म गफीर है जो सफर के लिए आमादा है कहीं ना कहीं जाने के लिए। लेकिन उनसे जरा पूछिए कि तुम्हारा सफर क्यों हो रहा है, ना उनको अल्लाह याद आता है, ना रसूल याद आता है, ना दीन उसका मकसद होता है, ना दीन की इशाअत, ना दीन की हिफाजत मकसूद होती है। ज्यादातर मसला यह है कि भाई पेट के लिए सफर होता है, अरब मुल्कों को जा रहे हैं, अरब मुल्कों से यहां आ रहे हैं, दुनिया भर में घूमते और फिरते जा रहे हैं, लेकिन मकसद है तो सिर्फ यह है कि हमको माल मिल जाए, हमको दौलत मिल जाए, हमारे पेट का मसला हल हो जाए, हमारी बिल्डिंगें बन जाए और हमारा कारोबार ठीक हो जाए। गर्ज यह कि दुनिया ही पेश नजर है। या कुछ लोग ऐसे होंगे जो इसलिए सफर करते हैं कि भाई तफरी करेंगे, फलां जगह का इलाका देखेंगे, फलां जगह का मंजर देखेंगे, फलां जगह से ये चीज लेंगे और फलां जगह से ये चीज वसूल करेंगे, बस इसी सैर सपाटे के लिए घूमना और फिरना होता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का ये सफर दीनी मकासिद के लिए था, अल्लाह के दीन की हिफाजत के लिए था,
जिहाद के लिए था, अल्लाह के रास्ते में निकलकर अल्लाह के दीन को बुलंद करने के लिए था, एलाए कलिमतुल्लाह के लिए था। इस सफर में हजरत सहाबा रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमाईन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत में जा रहे थे। कहते हैं कि चलते चलते एक जगह पर पड़ाव डाला, हो सकता है कि रात का मौका हो या दिन में आराम करना चाहते हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव डाला, सहाबे किराम भी वहां पर रुक गए। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस कहते हैं कि इस मौके पर बास सहाबा आराम करने के लिए अपने बिस्तर वस्तर लगा रहे थे, और बास सहाबा ऐसे थे जिन्होंने देखा कि भाई आराम की जरूरत नहीं है, तो उन्होंने तीरंदाजी की मशक शुरू कर दी। तीरंदाजी इस्लाम का पसंदीदा काम है। अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया है, वअइद्दु लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वा, तुम्हारी ताकत को मजबूत करो, तुम्हारी ताकतों को जमा करो, तुम्हारे अंदर की सलाहियतों को मुश्तमा करो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए तंबीह फरमाया करते थे, ताकीद फरमाया करते थे, इसके लिए तरगीब दिया करते थे कि हजरत सहाबा रिजवानुल्लाहि ताला अलैहि अजमाईन जिहाद की तैयारी में मशगूल रहे। लोग आज जिहाद का उन्वान सुनते हैं, जिहाद का लफ्ज़ सुनते हैं, तो उनके दिलों के अंदर बेचैनी हो जाती है और काफिर लोग इंतहाई परेशान हो जाते हैं कि भाई ये क्या जिहाद जिहाद का नारा है। खैर, वो परेशान होते हैं तो होते हैं, लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल यह है कि बहुत सारे मुसलमान भी चौंक जाते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल जिहादु माज़िन इला यौमिल क़ियामा, जिहाद कयामत तक चलता रहेगा, जिहाद मनसूख नहीं है, जिहाद खत्म नहीं हो गया है। जैसे अल्लाह के नबी के जमाने में जिहाद हुआ, जैसे सहाबे किराम के जमाने में जिहाद हुआ, जैसे उसके बाप के दौरों में जिहाद हुआ, इसी तरीके पर जमाना आता रहेगा, जरूरत पड़ती रहेगी तो वहां पर जिहाद करना मुसलमानों की जिम्मेदारी होगी। लेकिन अफसोस यह है कि मुसलमानों ने इस बात को बिल्कुल भुला दिया है, उनके जहनों से यह बात बिल्कुल खत्म हो गई, बल्कि खत्म कराई गई, उनको भुलाया गया, उनके जहनों से इसको निकाला गया, दूसरी बातें इनके जहनों के अंदर डाली गई और जिहाद के नाम को बदनाम किया गया, जिहाद के काम को बदनाम किया गया, जिहाद करने वालों को बदनाम किया गया, उनको दहशतगर्द का उनवान दिया गया, और दुनिया भर में ये वबा की तरह बात फैलाई गई कि जो आदमी जिहाद का नाम लेता है वो दरअसल दहशतगर्द होता है और वो दुनिया में जीने का कोई हक नहीं रखता। लेकिन मैंने पहले भी बार बार कहा, जिहाद दहशतगर्दी का नाम नहीं है, दुनिया से दहशतगर्दी को खत्म करने का नाम। इसलिए कि दुनिया में दहशतगर्द पैदा होते रहते हैं, जैसे इस जमाने का सबसे बड़ा दहशतगर्द अमेरिका का बुश है, अमेरिका की हुकूमत है, दुनिया में सबसे ज्यादा दहशतगर्दी उसी ने फैलाई, लेकिन वो नाम लेता है दहशतगर्दी को खत्म करने का और अपनी दहशतगर्दी को उन्वान देता है दुनिया के अंदर अमन और सलामती के कायम करने का। लेकिन एक धोखा है ये, फरेब है ये, शैतानी मक्कारी है ये, लोगों को धोखा देने के लिए वो ये कहता है। बहुत सारे लोग उसके धोखे में आ जाते हैं, हकीकत ये है कि वो दहशतगर्द है। दुनिया में जब भी कहीं दहशतगर्दी पैदा हो और इस्लाम के खिलाफ आवाजें कसे जाए, इस्लाम के खिलाफ आंखें उठाई जाए, इस्लाम के खिलाफ तलवार बुलंद की जाए, इस्लाम के खिलाफ आवाज बुलंद की जाए, इस्लाम कहता है कि इस्लाम को भी दुनिया में जीने का हक है। जैसे तुम्हारा कुफ्र दुनिया में जिंदा है, जैसे तुम्हारा शिर्क दुनिया में जिंदा है, जैसे तुम्हारी मासियतें दुनिया में जिंदा है, जैसे तुम्हारी मक्कारियां मुअय्यरियां दुनिया में जिंदा है, इस्लाम को भी दुनिया में जीने का पूरा पूरा हक है। और सही माने में यह है कि इस्लाम ही को जीने का हक है। मक्कारी दुनिया के लिए तबाहकुन चीज है, साजिशें दुनिया के लिए तबाहकुन चीज है, और इस तरह की दहशतगर्दी दुनिया के लिए तबाहकुन चीज है। इसलिए इस्लाम कहता है कि इस्लाम
جو امن و سلامتی کو قائم کرنے کے لیے دنیا میں آیا وہ عالم جہاد بلند کرے گا اور اس قسم کے دہشت گردوں کو ختم کرے گا تاکہ دنیا کے اندر لوگ امن سے اور سکون سے اور راحت سے اور اطمینان قلب کے ساتھ میں جی سکے اور ان کو جینے کا حق مل سکے۔ بہرحال اسلام کی اہم تعلیم ہے، اس سے مسلمانوں کو غافل نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو لیس رکھے، اپنے آپ کو تیار رکھے، اپنے آپ کو بلاتے رہے، اپنے آپ کو خوب مضبوط رکھے۔ اس لیے کہ بھائیو ہمارا ملک ہے، اگر اس کے اوپر کوئی حملہ کرے گا تو ہم کو ہمارے ملک سے دفاع کا حق ہے، ہماری جان ہے، ہمارا مال ہے اور ہمارے بیوی اور بچے ہیں، ہماری املاک و جائیداد ہے، ہمارا ایمان و عقیدہ ہے اور ہماری ملت اور ہماری قوم ہے، ہمارے برادران وطن ہے۔ اگر ان میں سے کسی کے اوپر بھی کبھی بھی کسی طرف سے بھی کسی بھی قسم کا حملہ ہو تو ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ہم دفاع کرنے کے لیے آگے بڑھے۔ لیکن دفاع کب ہوگا؟ اس وقت میں ہوگا جب آپ کے پاس میں قوت ہو، جب آپ کے پاس میں طاقت ہو، جب آپ کے پاس میں صلاحیت ہو۔ اسی لیے فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اللہ یحب المؤمن القوی، اللہ تعالیٰ مومن قوی کو پسند کرتا ہے، مومن ضعیف کو پسند نہیں کرتا، جس کے اندر طاقت و قوت نہ ہو، جو کسی کام کی صلاحیت نہ رکھتا ہو، اللہ اس مومن کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ کو وہ مومن پسند جس کی قوت زیادہ، جس کے اندر مضبوطی اور جمع زیادہ، جس کے اندر صلاحیت اور قدرت زیادہ، وہ بہت سارے کام و کاج کر سکے اور ملت کی اور قوم کی اور ملک کی خدمت انجام دینے کی اس کے اندر صلاحیتیں موجود ہو۔ یہ ہے جہاد۔ اگر یہ جہاد نہ ہو تو بھائیوں نہ ملک کی حفاظت ہوگی، نہ قوم کی حفاظت ہوگی، نہ ملت کی حفاظت ہوگی، نہ بیوی بچوں کی حفاظت ہوگی، نہ اپنے عقیدے اور عمل کی حفاظت ہوگی، نہ اپنے کردار اور طریقے کی حفاظت ہوگی۔ ان ساری چیزوں کی حفاظت کے لیے اپنے آپ کو بنانا اور سنوارنا ضروری ہے۔ اس لیے حضرات صحابہ نے جب دیکھا کہ موقع بڑا غنیمت ہے، کچھ صحابہ کرام آرام فرما ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آرام کرنے کی سوچ رہے ہیں، چلو ہم تیر اندازی کا کام شروع کر دے۔ مشق کرتے رہے، قوت کو مضبوط کرتے رہے اور اپنی قوت کو جمع کرتے رہے۔ اس کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ، جتنی طاقت کے تم جمع کر سکتے ہو اس کو جمع کرو، تیار کر سکتے ہو اس کو تیار کرو، اس لیے کہ تم اس کے ذریعے سے ان لوگوں کو بھگا سکتے ہو جو تمہارے دشمن ہیں۔ یہ اللہ کا حکم ہے۔ حضرت عمر ابن عاص کہتے ہیں کہ ہم بعض صحابہ اپنے خیمے تان رہے تھے، بعض صحابہ تیر اندازی کی مشق کر رہے تھے، اسی درمیان میں اللہ کے نبی کا ایک منادی اعلان کرنے والا اعلان کرتے ہوئے آیا اور اس نے اعلان کیا الصلاۃ جامعہ، نماز کا وقت ہو گیا ہے، لوگ نماز کے لیے جمع ہو جائے۔ جب نماز کا وقت ہو جائے تو نماز کا اعلان ہوتا ہے تاکہ مسلمان جمع ہو جائے۔ گزشتہ جمعہ بھی میں نے عرض کیا کہ مسلمان کم از کم نماز کی تو پابندی کر لے، جو سب سے زیادہ اہم ترین عبادت، سب سے زیادہ محتم بشان عبادت، جہاد کا موقع ہو نماز معاف نہیں، اور اس سے زیادہ خطرناک صورتحال ہو نماز معاف نہیں۔ عین میدان جہاد کا موقع ہے، وہاں پر بھی حکم ہے کہ تم کو اسی حالت کے اندر نماز انجام دینا ہے۔ حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے نماز کی اہمیت کو بتانے کے لیے قرآن مجید کے اندر نماز خوف کا ذکر کیا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ نماز خوف کیا ہوتی ہے؟ ذرا اس کا ذکر جو قرآن نے کیا ہے اس کو بھی سن لیجیے۔ نماز خوف یہ ہے کہ دشمن کا حملہ ہے جس کی وجہ سے خوف لاحق ہے، میدان جہاد ہے، میدان کارزار ہے، جہاں پر دونوں طرف سے تلواریں چل رہی ہیں، دونوں طرف سے حملے جاری ہیں، اتنا خطرناک موقع ہے جہاں پر کبھی بھی کوئی بھی انسان اپنی جان کو گنوا سکتا ہے۔ اتنے خطرناک صورتحال کے اندر فرمایا گیا کہ جب نماز کا وقت آ جائے تو نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، لیکن اب صورتحال ایسی خطرناک ہے کہ اس صورتحال میں نماز کے لیے کھڑے ہو جائے،
सारे लोग सारे मुसलमान सफे मना कर खड़े हो जाए तो ऐसी सूरत के अंदर हो सकता है कि काफिर आए और सारे मुसलमानों को पीस के खाक करके रख दे। अल्लाह ताला ने इसके लिए एक सूरत हाल, एक तरीका बताया। वो तरीका ये है, या तो ऐसा करो कि दो जमातें कर ली जाए, पहले एक जमात जाए नमाज पढ़ के आए और फिर उसके बाद जब वो दूसरी जमात आ जाए या पहली जमात चली जाए, इस तरीके पर एक जमात के बाद दूसरी जमात नमाज को कायम करे। लेकिन नमाज ऐसे ऐन मैदान कारजार के अंदर भी माफ नहीं की गई। ये नहीं कहा गया कि तुम बहुत ही अहम तरीन काम के अंदर मशगूल हो और जिहाद का मौका है, तुम्हारी जानों के लिए खतरा है, इसलिए तुमको नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं। लेकिन भाइयों, मैदान जिहाद में तो नमाज माफ ना हो और हमारे भाइयों को सोना याद आ जाए तो नमाज माफ हो जाए। बिस्तर पर पड़े हो और नींद न खुले तो कहते हैं कि नमाज माफ हो गई, और सर में दर्द हो जाए तो नमाज माफ हो जाए, पेट में दर्द हो जाए तो नमाज माफ हो जाए, कोई और ऐसी छोटी मोटी बात पेश आ जाए तो नमाज माफ हो जाए। उलमा ने यहां तक लिखा है मसला कि औरत को अगर जचकी हो रही हो तो जचकी के ऐन उसी हालत के अंदर भी नमाज माफ नहीं, अगरचे उस वक्त न पढ़ सके न पढ़ सके, लेकिन नमाज उसके ऊपर फर्ज हो गई, जब वो पाक होगी तो उसके ऊपर उसकी कजा वाजिब हो जाएगी। इतना शदीद मसला है, सख्त तरीन मसला है। लेकिन भाइयों, कितने लोग हैं जो नमाज पढ़ते हैं? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मैदान कारजार में कार फरमा हो, वहां पर मौजूद हो, तो हजरत सहाबा की तमन्ना और ख्वाहिश ये होती थी कि सारे के सारे सहाबा अल्लाह के नबी ही के पीछे नमाज पढ़े। जहां अल्लाह का नबी मौजूद हो वहां कौन इस बात को गवारा करेगा कि एक जमात तो अल्लाह के नबी के लिए अल्लाह के नबी के पीछे नमाज पढ़े और दूसरी जमात किसी और के पीछे नमाज पढ़ ले, चाहे वो अबू बकर सिद्दीक हो, चाहे वो उमर इब्न खत्ताब हो, चाहे वो अली मुर्तजा हो, चाहे उस्मान गनी हो या बड़े से बड़ा सहाबी हो, लेकिन सहाबे किराम को यह पसंद ना आता था अल्लाह के नबी मौजूद हो और अल्लाह के नबी को छोड़कर किसी और के पीछे नमाज पढ़ लिया जाए। अल्लाह ताला ने कहा कि अगर सब के सब एक ही जमात बनाना चाहते हो, दो जमातें नहीं करना चाहते, सब के सब अल्लाह के नबी के पीछे पढ़ना चाहते हो, या तुम्हारे इमाम के पीछे जिस पर सब का इत्तफाक, जिसके पीछे पढ़ने पर सब के सब राजी, जिसके पीछे पढ़ने पर सब के सब आमादा और सबकी यही ख्वाहिश तमन्ना है कि इसी इमाम को हम इमाम बना के पढ़े, किसी और के पीछे पढ़ना नहीं चाहते, तो फरमाया कि फिर एक और सूरत तुमको बताई जाती है, वो ये कि पूरे अपने हथियार के साथ लेस होकर एक जमात एक रकात इमाम के पीछे पढ़ ले, उसके बाद जब एक रकात हो जाए तो ये सब के सब निकल के चले जाए मैदान कारजार में, बाकी दूसरे लोग जो मैदान कारजार में थे वो आए अपने हथियार समेत और अपने हथियार से लेस होकर, और वो एक रकात अल्लाह के नबी के पीछे पढ़ ले। जब ये एक रकात पढ़ ले तो फिर अल्लाह के नबी की तो पूरी हो जाएगी नमाज, एक रकात हुई फिर एक रकात हुई, और एक जमात की एक रकात हुई या दूसरे वालों की भी एक रकात हुई, अब कहा गया कि वो अपनी एक रकात फिर आकर यहां पर ऐसे पढ़ ले जैसे कि कोई लाहिद पढ़ता है, और ये दूसरी जमात वाले ऐसी एक रकात पढ़ ले जैसे कि कोई मसबूक पढ़ लेता है, कि अगर इमाम के पीछे देर से आके खड़ा होता है तो जैसे बाद में उठकर पढ़ लेता है, इसी तरीके पर उसको अपनी नमाज पूरी कर लेना चाहिए। लेकिन इस सूरत में भी अल्लाह ने नमाज को माफ नहीं किया, चाहे यूं कर दिया कि एक रकात पढ़ के फिर मैदान कारजार में जाओ, तुम्हारी नमाज नहीं टूटेगी, तुम जिहाद करते रहो और हथियार चलाते रहो, मुकाबिल का जो है बड़ा मुकाबिल का तुम मुकाबला करते रहो, दुश्मन का मुकाबला करते रहो, तुम्हारी नमाज बाकी है, और जब दूसरे लोग एक रकत पढ़ ले तो तुम अपनी दूसरी रकत आकर यहां पर पढ़ लो, फिर वो अपनी एक रकत पढ़ लेंगे। इस तरीके पर एक के बाद दीगरे
एक एक जमात आए और एक एक रकत पढ़कर अपनी बकिया नमाज को पूरा कर ले, लेकिन नमाज को माफ नहीं किया गया। ये मैंने इसलिए अर्ज किया, अल्लाह ने इसका जिक्र कुरान मजीद के अंदर पांचवें पारे में किया है। इसको नमाज खौफ कहते हैं, यह दुश्मन से खौफ लाहिक होने के वक्त या मैदान कारजार में जब ऐसे हमले चल रहे हो तो उस वक्त ये अल्लाह ताला ने तालीम फरमाई और तरीका बताया, लेकिन नमाज को माफ नहीं किया गया। भाइयों, कितनी अहमियत है नमाज की। अगर नमाज ना हो तो फिर जिहाद का भी कोई मतलब नहीं, अगर नमाज ना हो तो आपके बड़े से बड़े किसी काम का भी कोई मतलब नहीं। जिहाद इसीलिए है कि दुनिया में अमन कायम हो, जिहाद इसीलिए है कि दुनिया के अंदर अल्लाह के लिए इबादत कायम हो, दुनिया के अंदर अमन और सलामती के साथ लोग नमाजें पढ़ सके, रोजे रख सके और अपने दीन पर कायम रह सके। अगर कोई नमाजी ना पढ़ता है तो फिर जिहाद का क्या मतलब हुआ। इसलिए नमाज की बड़ी अहमियत है। हजरत अम्र इब्ने आस कहते हैं, अब्दुल्ला इब्ने अम्र इब्ने आस कहते हैं कि मुनादी ने ऐलान किया, अस्सलातु जामिया, नमाज का वक्त हो गया है, नमाज खड़ी होने वाली है, ऐ सहाबा सब के सब जमा हो जाओ। लोग जमा होना शुरू हो गए। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अम्र कहते हैं कि मैं कुछ ताखीर के साथ कुछ ही काम में मशगूल होंगे और अपनी हाजात को पूरा करना होगा, वुजू किया होगा, ये कर जब वहां पर पहुंचे तो कहते हैं कि मैंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को देखा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम लोगों को खुतबा इरशाद फरमा रहे, लोगों को नसीहत फरमा रहे, और उस नसीहत का एक हिस्सा जो उस खुतबे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, हजरत अम्र इब्ने आस ने इस जगह पर उसका जिक्र फरमाया है। कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से यूं कह रहे थे, या अय्युहन नास इन्नहु लम यकुन नबियुन कबली इल्ला कान हक्कन अलैही अय्यदुल्ल उम्मतहु अला मा यालमुहु खैरल लहुम व युनज़िरहुम मा यालमुहु शर्रल लहुम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे थे कि आए लोगों, अच्छी तरह सुन लो, कान खोल कर सुन लो, खबरदार हो जाओ कि जो नबी भी दुनिया में आया उसकी ये जिम्मेदारी थी, अल्लाह ने उसकी इस ड्यूटी को उस पर फर्ज किया था, उसकी जिम्मेदारी में इस बात को दिया था कि वो लोगों को यानी अपनी उम्मत को उन बातों की खबर कर दे जो उनके लिए वो अच्छा समझता है, और उन बातों की भी उनको खबर दे दे जिनको वो उनके हक में बुरा समझता है। इसलिए कि नबी दुनिया में आता ही है इस काम के लिए कि लोगों को अच्छाई की तालीम दे और बुराइयों से बाखबर करे कि ये काम तुमको करना है, ये काम तुमको नहीं करना है। नबी का काम दुनिया में ही होता है, एक उसका काम बशारत है, एक काम उसका इंजार है। इंजार के माने लोगों को बुरी बातों से डराना, और बशारत के माने है लोगों को अच्छी बातों की खुशखबरी सुनाना। इसीलिए तमाम अंबिया के लिए अल्लाह ने कुरान में मुबशरीना व मुनज़रीना फरमाया है, ये बशारत देने के लिए आते हैं, लोगों को डराने के लिए आते हैं। और हमारे और आपके आका हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी फरमाया, बशीरा व नज़ीरा, कि आप बशीर भी हैं और आप नज़ीर भी हैं। अल्लाह के नबी ये फरमाना चाहते हैं, जैसे हर नबी की जिम्मेदारी थी, मेरी भी ये जिम्मेदारी है कि मैं तुमको हर अच्छी बात की खबर दे दूं और हर बुरी बात से तुमको बाखबर कर दूं, ताकि तुम अच्छाइयों को इख्तियार करो और बुराइयों से अपने आप को दूर रखो। ये कहकर उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो बात फरमाई वो मौजूदा हालात के तकाजे से हमको और आपको अच्छी तरह सुन लेने और समझ लेने की ज़रूरत है। और इसीलिए मैंने इस हदीस का आज आपके सामने सुनाने को ज़रूरी समझा और इसका इंतखाब किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वअन्ना आफियत हाज़ी लुम्मा फी अव्वलिहा, याद रखो कि इस उम्मत का जो पहला तबका अव्वलीन तबका गुजरा है, जैसे सहाबा किराम का तबका है, जैसे ताबईन का तबका है, जैसे ताबईन का तबका है, फरमाया कि ये लोग आफियत में हैं, जो पहले तबके वाले उनके लिए ऐसे मसाइब और ऐसे हालात नहीं जैसे बाद वालों के लिए।
वो आफियत वाला तबका है। आगे फरमाया सयुसीबु आखिरहा बलाउन व फितन, लेकिन जो इसका आखिरी तबका होगा, इस उम्मत के आखिरी दौर में आने वाले लोग होंगे, वो बड़ी बलाओं और मुसीबतों में फंसेंगे। ये है भाई ये जुमला जो बड़ा काबिल गौर, बहुत ज्यादा काबिल इस बात के लिए कि उसके ऊपर फिक्रें की जाए और उसको समझने की फिक्र और समझने की कोशिश की जाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं जो अव्वलीन तबका है इस उम्मत का, उसके लिए तो आफियत का सामान है, लेकिन आगे और आखिरी दौर में आने वालों के लिए बलाए ही बलाए और फितन ही फितन, मुसीबतें ही मुसीबतें, खतरनाक किस्म के हालात पेश आने वाले हैं। जरा थोड़ी देर के लिए गौर कीजिए कि हजरत सहाबा का जो दौर था, उस दौर में कितने खतरनाक किस्म की बातें हजरत सहाबे किराम के लिए पेश आई। उनके लिए खाने और पीने के लिए मुश्किलात, कपड़े के लिए मुश्किलात, चलने और फिरने के लिए मुश्किलात, और उनको कहीं पर आराम के साथ में रहना नसीब नहीं हुआ। बड़े संगीन और खतरनाक हालात हजरत सहाबे किराम के लिए पेश आए हैं, जिसको हम बार बार सुनते हैं, जिसको बार बार पढ़ते हैं और हर मजलिस के अंदर उसका जिक्र होता रहता है। हजरत बिलाल हबशी के बारे में आता है कितने खतरनाक हालात उनके ऊपर पेश आए कि उनके आका ने हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु को सिर्फ इस बात पर कि वो अल्लाह अहद का करते थे, इस कदर मुसीबतों में और तंगियों परेशानियों में डाला जिसकी कोई हद तो निहायत नहीं। हत्ता के एक दफा मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले जा रहे थे और दूसरी तरफ हजरत बिलाल हबशी पर ये सारे मसाद के तूफान जो है तूफान तो ये हालात पेश आ रहे थे, तूफानी मसाइब उनके ऊपर पेश आ रहे थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से फरमाया, बिलाल अभी कुछ देर के लिए अल्लाह वहद आहिस्ता बोलिया करो। कितने संगीन हालात होंगे। अल्लाह के नबी खुद उनको तलकीन करते हैं कि जोर से न बोलो, छुपा लो इस बात को, दिल में रख लो अपनी, और उसके बाद किसी और मौके पर इसको जाहिर किया जा सकता है। लेकिन हजरत बिलाल हबशी हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, जो बात मेरे दिल में उतर गई वो जुबान से छुपी नहीं रह सकती, वो मेरे दिल के अंदर नहीं रह सकती। दिल अंदर से कहता है कि जोर से उसे बोलो, दिल अंदर से कहता है कि खुल कर बोलो, दिल अंदर से यूं कहता है कि इसको चीखें लगा लगा कर बोलो, इसलिए मेरा तो काबू नहीं चलता कि मैं इसको अपने दिल के अंदर रख लूं, इसलिए मैं जोर से बोलता हूं। लेकिन फिर भी अल्लाह के रसूल उनको यही नसीहत करते हैं, नहीं, जरा अपने आप को काबू में रखो और अपने दिल के अंदर इसको रख लो। लेकिन ये हालात थे भाइयों हजरत सहाबा के लिए, एक एक के लिए अजीब और गरीब हालात। लेकिन उसके बावजूद यहां सोचने की बात यह है, अल्लाह के नबी यूं कहते हैं वा इन्नल आफियता फी हाजिहिल उम्मा, कि इस उम्मत के अव्वलीन तबके में आफियत रहेगी। ये उम्मत का अव्वलीन तबका है, अल्लाह के नबी कहते हैं ये आफियत है। अब जरा सोचो, जब उसको आफियत कहा अल्लाह के रसूल ने, तो फिर जो संगीन हालात आखिरी दौर में आने वाले हैं वो उससे खतरनाक, उससे ज्यादा परेशान कुन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ये तो बिल्कुल बदही तौर पर अल्लाह के नबी की हदीस से समझ में आता है। जब उस जमाने के उन हालात को अल्लाह के रसूल कहते हैं वो आफियत के हालात है, वो ज्यादा परेशानी के हालात नहीं थे जो हजरत सहाबे किराम पर पेश आए। बाद के जमाने में उससे खतरनाक और उससे ज्यादा जो है परेशान कुन हालात पेश आने वाले हैं। ये आखिरी उम्मत के तबके के लिए, उम्मत के आखिरी तबके के लिए पेश आने वाले हैं। तो ऐसी सूरत के अंदर जो हालात अभी पेश आ रहे हैं, जो मसायब उम्मत पर पेश आ रहे हैं, जिनसे हम कभी परेशान हो जाते हैं और हमारे दिल में सवालात पैदा हो जाते हैं, हत्ता कि वो सवालात हमारे दिलों में शकूक व शुबहात तक पैदा कर देते हैं, जरा सोचने की बात है। अल्लाह के नबी तो कह रहे इससे खतरनाक पेश आएंगे, इससे ज्यादा तबाहकुन पेश आएंगे, इससे ज्यादा फितने पेश आएंगे। इसलिए भाइयों, इन फितनों से घबराना नहीं है। अल्लाह के नबी की इस पेशगोई के मुताबिक हमको समझना चाहिए कि और ज्यादा खतरनाक हालात पेश आ सकते हैं। आप जरा सोचो कि क्या सवाल पैदा होगा जहन में, यही सोचेंगे आपके यही अच्छा है कि बैठे हुए हैं और
बाज हदीस के अंदर फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक आलमगीर फितना पेश आएगा। आलमगीर फितने से मुराद ही है कि मुसलमान कहीं भी रहता हो, किसी जंगल में बसता हो और किसी देहात में रहता हो, किसी शहर का बाशिंदा हो, हर जगह पर उसके लिए फितना ही फितना पेश आएगा। ऐसा फितना तो शायद अब तक पेश नहीं आया है। ये तो आफियत है अभी जो गुजर रही है, ये भी राहत है जो अल्लाह ने हमको अभी अदा फरमाई है। इस दौर के अंदर हमको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि और भी संगीन हालात बाद के दौर में पेश आएंगे। आपको मालूम होगा कि हज्जाज इब्न यूसुफ जो मशहूर बादशाह गुजरा है, उमवी खानदान का, जो बहुत ज्यादा कत्ल व गारत गिरी में मशहूर है, हत्ता कि उसने बड़े बड़े उलमा ही को नहीं, बड़े बड़े ताबईन ही को नहीं, बड़े बड़े सहाबा तक को कत्ल किया है। इसीलिए हज्जाज इब्न यूसुफ का नाम दुनिया के अंदर खूनखार बादशाहों में लिया जाता है, उसका नाम किसी अच्छे अंदाज से नहीं लिया जाता। कहते हैं कि एक सहाबी, एक ताबई के हज्जाज इब्न यूसुफ के बारे में मैंने एक दफा हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से जाकर कहा कि हजरत, यह हज्जाज इब्न यूसुफ बड़ा बुरा आदमी है, बहुत ही खतरनाक आदमी है, ऐसा और ऐसा आदमी है, उसकी मैंने कुछ बुराई की हजरत अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु के सामने। हजरत अनस कहते हैं, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि भाई, हज्जाज इब्न यूसुफ को बुरा न कहो, इसलिए कि मैंने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो जमाना भी मौजूद है, आइंदा जमाना उससे ज्यादा बदतर जमाना होगा, आइंदा दौर उससे ज्यादा खतरनाक दौर होगा। ये हजरत अनस इब्न मालिक के जमाने की बात है, जबकि हज्जाज इब्न यूसुफ बादशाह था और ये हजरत अनस इब्न मालिक हुजूर के सहाबी हैं, और उस जमाने में और भी बहुत से सहाबा मौजूद थे, उन हजरत अनस इब्न मालिक भी थे। एक साहब कहते हैं, मैंने हज्जाज इब्न यूसुफ की बुराई उनके सामने जब की तो उन्होंने मुझको यह हदीस पाक सुनाई कि हज्जाज को बुरा न कहो, इसलिए कि ये जितना बुरा है वो तो बुरा है, मालूम है सबको, लेकिन बाप के दौर की बुराई इससे खतरनाक होगी, इससे ज्यादा जबरदस्त किस्म की बुराई आने वाली है। यह हदीस हजरत अनस इब्न मालिक ने सुनाई। तो इसके एतबार से हम गौर करें तो आज भी हम आफियत में हैं। अल्लाह ने हमको मौका दिया है कि हम नमाजें पढ़ सकते हैं, हम रोज़े रख सकते हैं, दीन की खिदमत कर सकते हैं, जिक्र अस्कार कर सकते हैं, दीनी अंजुमने कायम कर सकते हैं, दावत व तबलीग का काम कर सकते हैं, लोगों की इस्लाह कर सकते हैं, खुद अपने आप की इस्लाह का सामान कर सकते हैं, लोगों के दरमियान में दीन की बातें फैला सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम करते नहीं। आज जो है स्कूलों को छुट्टी का दौर चल रहा है और बच्चे घरों से बाहर सड़कों पर गली कूचों में घूमते और फिरते आवारा गर्दी में मशगूल हैं, कोई इनको पूछने वाला नहीं, कोई उनकी तरबियत करने वाला नहीं, कोई उनको सिखाने और समझाने वाला नहीं, उनके लिए कोई ऐसी जगह नहीं कि वहाँ बिठाकर उनको पढ़ाया जाए, वो बस बाहर के हो गए और गली कूचों में फिरने लगे, और उनके माँ बाप और उनके जिम्मेदार न उनको मदारिस में लाते हैं, न उनको छोड़ते हैं, न उनकी तालीम का कोई इंतज़ाम और इसके लिए कोई दिलचस्पी का सामान करते हैं। भाई और बुजुर्गों, इसकी वजह से आवारा गर्दी बच्चों में ज़्यादा से ज़्यादा होने लगी, सारी गली कूचों में इन्हीं बच्चों का एक फितना ही फितना नजर आता है। ऐसी सूरत हाल के अंदर गौर कीजिए, अल्लाह ने हमको मौका दिया है कि हम चाहें तो दीन का बहुत सारा काम कर सकते हैं, लेकिन हम करने को तैयार नहीं, अपने बच्चों की इस्लाह के लिए तैयार नहीं, उनको दीन सिखाने के लिए तैयार नहीं, उनको आवारा गर्दी के लिए हमने छोड़ दिया है। ऐसी सूरत हाल में खुदा की तरफ से कोई दूसरा फैसला हो जाएगा तो क्या होगा? बहुत सारी जगह इस मौसम के अंदर समर कैंप लगाए जाते हैं और इस मौके पर भी बहुत सारी जगह इसका इंतजाम किया गया है। यहाँ पर इससे पहले भी दो चार जगह के ऐलानात किए गए, मैंने ही वो ऐलानात यहाँ भेजे
ताकि यहाँ के महल्ले वाले और यहाँ पर आने वाले ये इसको सुनने के बाद उन जगहों पर अपने बच्चों को ले जाए और अपने बच्चों की तरबियत के लिए उनको वहाँ पर छोड़े ताकि ये आवारा गर्दी ख़त्म हो। इसलिए मेरी गुजारिश है कि जहाँ जहाँ ऐसे कैंप लगे हुए हैं, जैसे फ्रेजेटाउन में मौलाना शब्बीर अहमद नदवी साहब वो हर साल कैंप लगाते हैं और वहाँ पर मोतबर उलमा और हुफ्फाज और दीनी तालीम देने वाले आते हैं और बच्चों की तालीम का बेहतरीन नज़म किया जाता है, बच्चों को ले जाए वहाँ छोड़े, ऐसे ही मालूम हुआ था कि हरी मस्जिद में है और भी बहुत सारी जगह इसका इंतज़ाम होगा, इसको पूछ कर वहाँ पर ले जाकर अपने बच्चों की तरबियत के लिए उनको छोड़े तो अपने बच्चे अपने कंट्रोल में रहेंगे और उनको दीनी तालीम हासिल होगी और उनके अंदर जो जरासीम दुनियावी तालीम के पैदा हो चुके वो कम अज़ कम ख़त्म होंगे। इस तरीके पर भाइयों हमको कुछ करना चाहिए। ये हदीस अभी ख़त्म नहीं हुई, ये मैंने दरमियान में अर्ज़ किया, इस बात पर अर्ज़ किया कि अल्लाह के नबी ये कह रहे हज़रात सहाबा और इस उम्मत का जो अव्वलीन तबका है वो तो आफियत में था लेकिन बाद के ज़माने में फितने और शदीद आएंगे। उसके बाद एक जुमला है, उस जुमले को सिर्फ पेश करके तशरी आइंदा के ऊपर रखकर बात को ख़त्म करता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे कहते हैं ऐसे ख़तरनाक फितने आखिरी दौर के अंदर उम्मत को आएंगे युरक्कीकु बाज़ुहा बाज़ा कि उनमें से हर बाद में आने वाला फितना अपने से पहले वाले फितने को माफ कर देगा। यानी यूं कहेगा बाद में आने वाला फितना पहले तो कोई फितना ही नहीं था, इतना शदीद इतना खतरनाक और ऐसी सूरत हाल होगी कि बाद में आने वाला फितना पहले फितने से डबल होगा ट्रिपल होगा। इस तरीके पर आगे वाले फैले फितने बढ़ते चले जाएंगे। भाई बुजुर्गों सूरत हाल मौजूदा दौर की हम सब लोगों के लिए काबिल गौर है और यह भी इसके अंदर हमको सबक मिलता है खतरनाक फितने और भी आने वाले हैं। इसलिए उम्मत को बेखबर नहीं होना, उम्मत को गाफिल नहीं होना, बल्कि उसको अपने आप को संभाल